दोन्ही लावा सही है इसको खाया है उसने चूहा। कौन सा है ये कौन सा है कोबरा है कोबरा रेड कोबरा बोलते हैं चूहा खाने वाला। ठंड इसके बहुत ज़्यादा है लेके जाएंगे लोग नहीं समझ रहे है वो अकेले को। इधर आज कितना बड़ा है देखो ओरिजिनल एक आंटी है ओरिजिनल है वो भी नहीं बाहर रिवर्स आ जाएगा वो बाहर काट लिया ना मर जाएगा। रामलीला में चाय है आज छोड़ दे भाई आज पे घूम जाएगा ना वाट लग जाएंगी फिर। 2 मिनट नहीं ऐसे में घूम नहीं सकता है वो सोचने घूमने को नहीं होता है पूछ पा रहे हैं उसके लिए कितना फूला मोटा करना है अर्जुन इधर से थोड़ा थोड़ा ठोको अंदर घुसेगा बड़ा है भाई ओरिजिनल है ना नहीं डुप्लीकेट बनवा गेला है।